नमस्कार दोस्तों, राहुल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करेंगे बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई का जो पीएसटी चल रहा है, यानी कि जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट चल रहा है उसके रिटन टेस्ट के बारे में। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, मैंने बोर्ड पे बहुत सारा कुछ डाउट आपका मेंशन किया हुआ है और इसका रिटन टेस्ट कब होगा ये भी अपडेट निकल के आ रही है। तो हम इस वीडियो में उसी टॉपिक पे चर्चा करेंगे और कुछ आपका टाइपिंग से रिलेटेड जो डाउट था उसको हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो दोस्तों, अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और इसके साथ साथ इस वीडियो को जहाँ से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। आइए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको हम बताते हैं कि कौन कौन से डाउट आपका क्लियर इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको बता दें कि फर्स्ट पहले टॉपिक पे बात करेंगे कि जो टाइपिंग इसमें होने वाली है, यानी कि जो टाइपिंग में वर्ड की काउंटिंग की जाती है हम बात करेंगे इसके रिटन एग्जाम के बारे में। इसका रिटन एग्जाम डेट भी कुछ क्लियर हुआ है जो अभी हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टाइपिंग में वर्ड की काउंटिंग कैसे की जाती है। तो आपको बता दें कि बहुत लोग टाइप करते हैं, टाइपिंग देते हैं, लेकिन उसमें पता नहीं चल पाता है कि वर्ड की काउंटिंग कैसे होती है, कितनी गलती माफ़ होती है और किस प्रकार से काउंट करके वर्ड को जो गलत किए होते हैं उसको छाटा जाता है, अलग किया जाता है। तो हम इसमें आपको हम बताएँगे, एक-एक चीज़ को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम आपको बता दें कि जैसे मान लीजिए मैंने ये पैराग्राफ लिया है, तो या अगर इस सॉफ्टवेयर पे होता है, किसी भी फ़ोर्स की बात करते हैं, लेकिन पर्सनली हम इस वीडियो में बीएसएफ के बारे में बताएँगे। जैसे जो पैराग्राफ मिलेगा आपको देख कर टाइप करने के लिए या पैसेज मिलेगा, मैंने एक वीडियो बनाया था उसमें बताया था किस प्रकार से टाइपिंग होती है उसमें। तो जो पैसेज आपको देखने को मिलता है उसमें वर्ड जो लिखा होता है, जैसे मान लीजिए हमने 2 लाइन ये पैसेज लिखा हुआ है, तो 2 लाइन पैसेज लिखा हुआ है तो इसमें आपको ये पता चल रहा होगा कि एक ये वर्ड है, एक ये वर्ड है, एक ये वर्ड है, ऐसे एक-एक वर्ड आपको दिख रहा होगा। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि इस प्रकार से इसमें जो काउंटिंग होती है वर्ड की वो नहीं होती है। हमें इंग्लिश में आपको पता ही है कि इंग्लिश में जो है 350 वर्ड आपको टाइप करने हैं 10 मिनट के अंदर, ये आपको क्लियर है। और वहीं पे हिंदी की बात करें तो हिंदी में 300 वर्ड टाइप करने हैं 10 मिनट के अंदर। अब इसमें इसी में गलती भी आपको निकालनी है और इसी में आपका सही भी निकालना है। तो हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से काउंट करते हैं। देखिए, सबसे पहले मान लीजिए एक ये वर्ड लिखा हुआ है और ये एक वर्ड लिखा हुआ है, तो उसमें साफ साफ जो नोटिफिकेशन आता है किसी भी फोर्स का होता है या किसी भी विभाग से रिलेटेड होता है, तो उसमें लिखा होता है कि स्ट्रोक करने पे वर्ड की काउंटिंग की जाती है। तो स्ट्रोक यानी कि आप जैसे मान लीजिए ABCD ऐसे करके जो बटन होती है कीबोर्ड की, उस पर अगर इसको प्रेस करेंगे तो एक ही स्ट्रोक माना जाएगा, इस पे प्रेस करेंगे तो ये एक स्ट्रोक माना जाएगा, इस पे करेंगे तो एक स्ट्रोक माना जाएगा। यानी कि जितनी बार आप कीबोर्ड की बटन को प्रेस करेंगे वो आपका एक स्ट्रोक माना जाता है। तो ठीक उसी प्रकार से जैसे मान लीजिए ये लिखा हुआ है THE, इसके बाद लिखा है यंग, YOUNG, यानी कि ये दो वर्ड आपको देखने में लग रहा है कि ये दो वर्ड है, लेकिन इसकी गिनती ऐसे नहीं होती है। इसमें जो टाइपिंग होती है उसका रूल अलग होता है, उसमें वर्ड को ऐसे गिना जाता है। उसमें लिखा होता है कि 5 स्ट्रोक का एक वर्ड माना जाएगा, यानी कि अगर 5 बार आप कीबोर्ड को प्रेस करते हैं तो वो एक वर्ड माना जाएगा। तो जैसे मान लीजिए अगर कीबोर्ड की बटन को THE 3 ये हो गया, इसके बाद 1 2, यानी कि 1 2 3 4 5, यहाँ पे आपका एक वर्ड काउंट हो गया। यानी कि THE और YO यहाँ तक आप प्रेस कर दिए तो आपका एक वर्ड काउंट कर लिया जाएगा। इसके बाद आपको बता दें कि अगर मान लीजिए यहाँ से और यहाँ तक आपने वर्ड टाइप किया, आप यहाँ तक वर्ड टाइप कर दिए और अब आपको देखने में ये लग रहा है कि 1 2 3 4 5 6 7 8 वर्ड हमने टाइप कर दिया, लेकिन इस प्रकार से टाइप वर्ड नहीं गिना जाता है। अब इसमें हम बटन को यानी कि लेटर को काउंट करेंगे और उसमें 5 से डिवाइड कर देंगे, आपका आ जाएगा कि आप कितने वर्ड टाइप किए हैं। तो इसमें काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37। मान लीजिए आपने 40 स्टॉक किया, आपने 40 लेटर टाइप कर दिया, उसमें आप 5 से डिवाइड कर देंगे तो 5 8 जा 40, यानी कि आपने 8 वर्ड टाइप कर दिया। देखने में आपको लग रहा है कि इतने वर्ड है, 1 2 3 4 5 6 7 8, लेकिन अगर आप टाइप करेंगे तो आप 5 जो की होती है उसको प्रेस करेंगे तो वो उस प्रकार से काउंट किया जाता है। तो लगभग आप समझ गए होंगे कि किस प्रकार से जो बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में टाइपिंग या किसी भी फोर्स में जो इसमें जो काउंट किया जाता है वर्ड, इसी प्रकार से किया जाता है। इसके बाद हम दूसरे नंबर पे बात करेंगे कितनी गलती माफ होती है। तो देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि जैसा सब में अलग अलग रूल होता है, लेकिन इसमें जो बीएसएफ एचसीएम की जो भर्ती होती है उसमें 10% की छूट दी जाती है। यानी कि बहुत सारे आप लोग टाइप दिए होंगे या नोटिफिकेशन या अपडेट देखे भी होंगे, उसमें जो टाइप का जो छूट दिया जाती है, यानी गलती जो माफ़ की जाती है, उसमें 5% की छूट दी जाती है। यानी कि 16 से 17 गलती आपको छोड़ दिया जाता है। या अगर आप 350 वर्ड में या 300 वर्ड में अगर 17-16 गलती करते हैं तो आप क्वालिफाइड कर दिए जाते हैं। लेकिन अगर इसमें बीएसएफ एचसीएम में ये बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है, इसमें बहुत ही अच्छा टाइप जो रूल होता है वो अच्छा होता है। इसमें अगर आप 10% भी गलती करते हैं, यानी कि 350 वर्ड का हम 10% निकालेंगे तो कितना आएगा, 35 वर्ड। यानी कि आप 350 वर्ड में 35 वर्ड भी अगर गलत कर देते हैं तो आप 5 1 और यहाँ पे 3, यानी कि आप 315 वर्ड भी अगर करेक्ट टाइप करते हैं और इतना टाइप गलत भी करते हैं तो आप क्वालिफाइड कर दिए जाएंगे। यानी कि कुल मिला करके आप 10% गलती करेंगे तो भी आप क्वालिफाइड हो जाएंगे। लेकिन अगर 1% भी, अगर एक वर्ड भी आप अगर ज़्यादा एक्स्ट्रा टाइप कर देंगे और वो गलत हो जाएगा तो आप वहाँ पे डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे। वहाँ पे आपको एक वर्ड को करेक्ट करने के लिए इसको 10 वर्ड अलग से टाइप करने पड़ेंगे। एक वर्ड अगर आप सही करेंगे तो गलत करेंगे तो उसको सही करने के लिए 10 वर्ड आपको टाइप करने पड़ेंगे। तो ये दूसरा नंबर हो गया। अब इसके बाद तीसरे नंबर की बात करेंगे, क्या बैक डेट में भी पीएसटी और डॉक्यूमेंट हो सकता है? जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि ये पीएसटी और एचसीएम की जो भर्ती चल रही है इसमें बहुत ही बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है कि आप जो सेंटर पे पीएसटी दे रहे हैं यानी देने वाले हैं, तो उसमें बहुत सारे बच्चों का जो कमेंट मिला है या और जो अपडेट मिली है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि लगभग अगर आप किसी भी अगर डॉक्यूमेंट में आप रिजेक्ट हो रहे हैं, अगर आपके पास वो डॉक्यूमेंट नहीं है तो आपको कम से कम 1 वीक के लिए, 1 सप्ताह के लिए आपको समय दिया जा रहा है, जिसमें आप अपना डॉक्यूमेंट लेकर के आ सकते हैं और उस डॉक्यूमेंट को जमा भी कर सकते हैं। और रही बात हाइट चेस्ट वेट की, तो अगर आपके में डाउटफुल चल रहा है, यानी कि मैं जैसे आप लोग हाइट बार करवा लिए, चेस्ट करवा लिए, अगर आपको डाउट है कि मेरा कम है, आपको डिस्क्वालीफाइड कर दिया जा रहा है, तो आप 1 से 2 बार 3 बार आप वहाँ पे मेजर करवा सकते हैं, नपवा सकते हैं। इस प्रकार की अपडेट हमें मिली है। इसके बाद बताएंगे तो आप बैक डेट में भी आप दे सकते हैं, पीएसटी और डॉक्यूमेंटेशन आप करवा सकते हैं, यानी कि 1 वीक का आपको समय दिया जा रहा है। ये हो गया हमारा। और अब लास्ट में चौथे नंबर पे बात करेंगे रिटेन एग्जाम डेट। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि अभी पिछली जो भर्ती चली है, आप देखे होंगे बीएसएफ ट्रेड्समैन की, तो ट्रेड्समैन में जो भर्ती चली है उसमें फिजिकल हुआ है और उसके तुरंत बाद आप देख रहे हैं रिटेन टेस्ट भी बहुत जल्दी करवा लिया गया है। तो कहीं ना कहीं ये रूल इस एचसीएम पे भी अपनाया जाएगा और इसमें भी जो रिटेन टेस्ट है वो बहुत ही जल्दी, यानी कि मान के चलिए कि जो हमें अपडेट मिली है, हमें प्राप्त हुई है अपडेट, उसके माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि जो इसका एग्ज़ाम डेट है वो आपका मार्च के फर्स्ट वीक में, मार्च के फर्स्ट वीक में आपका जो है ये रिटेन एग्जाम करवाया जाएगा। और इसके बाद आपको समय भी नहीं मिलेगा टाइपिंग करने के लिए, कम से कम 15 या 20 दिनों के बाद आपका एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा, जिसके बाद आप टाइपिंग देने के लिए जाएंगे।
तो यही सारा हम आपको इस वीडियो में बताने वाले थे। तो वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्त। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी से रिलेटेड कुछ नया लेकर के। और जो इसका रिटन एग्जाम का डेट है वो मार्च महीने में आपका फर्स्ट वीक में होने की संभावना है। तो अभी से लग जाइए और टाइपिंग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस, आप जैसे पीएसटी दे करके आते हैं आप तुरंत टाइपिंग पे लग जाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।